Hello dear children, so now we will start chapter number 1 of our English textbook, Marigold, a happy child. Okay, so you all can see the picture. Okay, see these four children, they are dancing and they are jumping, they are laughing. You can see their faces that they all are happy. So today we will see a poem, A Happy Child. So children, let's recite the poem with me. Enjoy this poem. Now in this particular poem, first of all, we will see the picture. You can see a girl, she is swinging, okay? And a red house is there, a tree is there. And you can easily see that the face of this child is that she is very, very happy. So now we will start the poem. My house is red, a little house, a happy child am I. I laugh and play the whole day long. I hardly ever cry. So children, let's recite these four lines with me. Okay. My house is red, a little house, a happy child am I. I laugh and play the whole day long. I hardly ever cry. I have a tree, a green, green tree, to shade me from the sun. And under it, I often sit when all my play is done. So again, we will recite the poem from starting. My house is red, a little house, a happy child am I. I laugh and play the whole day long. I hardly ever cry. I have a tree, a green, green tree, to shade me from the sun. And under it, I often sit when all my play is done. Okay, so you can see, this is a child and she's telling about her house, that my house is red. Mera ghar jo hai wo kaisa hai? Red color ka hai. A little house, a very small house. A happy child am I, and I am a happy child. I laugh and play the whole day long. Aur pura din main kya karti hu? Hansti hu aur khelti hu. I hardly ever cry. और मैं बहुत ही मुश्किल होता है. Hardly मतलब बहुत कभी कभी मैं रोती हूँ. मतलब मैं हमेशा happy going child हूँ. फिर I have a tree. मतलब मेरे घर के पास एक tree है. और tree का color कैसा है? Green, green tree. To shade me from the sun. Shade करना मतलब छाया देना. तो जब धूप में आप जाते हैं तो आपको छाँव कौन देता है? ये पेड़ छाँव देता है. And under it I often sit. और उसके नीचे मैं कभी कभी जाकर, मतलब हम जाकर उसके नीचे मैं हमेशा बैठती हूँ. When all my play is done, जब मैं पूरा गेम अपना खेल लेती हूँ. तो ये पोयम जो है, ये एक पोयम, ये गर्ल के बारे में. तो चलिए अब हम इस पोयम के न्यू वर्ड्स देखते हैं. तो पहला वर्ड है cry, C-R-Y, cry. तो cry का मतलब क्या होता है? To shed tears. To shed tears मतलब रोना, आंसू गिराना. तो आप ये पिक्चर में देख रहे हैं, देखिए ये बच्चा जो है वो क्या कर रहा है? रो रहा है. He is crying. Now second word is day, D-A-Y, day. तो day क्या है? Time between one night to the next. एक रात से दूसरी रात आने के बीच का जो समय है उसको हम day बोलते हैं और हिंदी में उसको दिन बोलते हैं. तो आपने देखा होगा ये दिन है और ये रात है. तो एक रात, फिर दिन, फिर रात, फिर दिन, ये चक्र चलता रहता है. Red, red क्या है? A color. और कौन सा color है? लाल रंग है. तो आपने बहुत सारी चीजें लाल रंग की देखी, जैसे ये स्ट्रॉबेरी है, आप टोमेटोज भी देखते हैं. नाउ दिस इज एस यू एन, सन. तो सन क्या है? अ हेवनली बॉडी अराउंड विच अर्थ रिवॉल्व्स. एक ऐसी बॉडी जिसके आजू बाजू कौन रिवॉल्व करता है? हमारी अर्थ रिवॉल्व करती है. और उसका नाम क्या है? सूरज. उसको हम सूरज बोलते हैं. तो आपने पिक्चर देखी, सूरज जो है वो हमको क्या देता है? हीट देता है. नाउ हियर इज टू सेंटेंसेस दैट यू हैव टू लर्न रीडिंग. The sun shines in the sky. जो sun है वो कहाँ shine करता है, चमकता है? Sky में. I have a red pen. मेरे पास क्या है? Red pen है. ठीक है, उसकी ink भी red है और pen भी red है. Now read and match the words with the picture and draw a line. ये एक picture है boy का, उसने लिखा है I am a boy.
एंड दिस इज अ पिक्चर ऑफ अ गर्ल, उसने लिखा है आई एम अ गर्ल, तो आपको मैच करना है यहाँ बॉय लिखा है या गर्ल लिखा है, तो ये देखिए ये क्या है बॉय और ये क्या है गर्ल, तो आपको ये मैच करना है. ओके, नाउ नेक्स्ट फन विथ कलर्स, अब आपको कलर्स देखने हैं, कलर्स की पिक को ड्रॉप करना है, यहाँ पर आपको ये बॉक्सेस दिए या कलर करने. पहला क्वेश्चन है व्हाट इज द कलर ऑफ द हैप्पी चाइल्ड्स हाउस, उसने क्या बताया था कौन सा कलर था उसके हाउस का, रेड, तो आपको यहाँ रेड कलर कर भरना है. व्हाट इज द कलर ऑफ योर हाउस, तो अब मेरे घर का कलर तो ब्लू है तो मैंने कलर किया है ब्लू, आप इसमें अपने मन से कलर कर सकते हैं. व्हाट इज द कलर ऑफ ट्री, तो ट्री का कलर तो ग्रीन ही होता है तो हमने इसको ग्रीन किया है. व्हाट इज द कलर ऑफ सन, तो सन का कलर येल्लो होता है. इज देयर अ ट्री ग्रोइंग नियर योर हाउस, क्या आपके घर के पास कोई ट्री है. टेल अस अबाउट द ट्री, इज इट बिग और स्मॉल, कैसी है ट्री, बिग. डू यू लाइक द ट्री, व्हाट इज द नेम ऑफ द ट्री, यस आई लाइक द ट्री, द नेम ऑफ द ट्री इज मैंगो ट्री, मेरे घर के पास एक ट्री है उसको नाम है मैंगो ट्री. अब यहाँ पर आपको पिक्चर्स दी हुई है, देयर आर मेनी काइंड्स ऑफ हाउस, सर्कल द वन दैट यू हैव सीन, आपने जो जो हाउसेस देखे हैं उस तरीके के उनको आपको सर्कल करना है. अब जैसे मैंने हट देखा है, आपने गांव में हट देखा होगा तो मैंने इसको सर्कल किया. फिर मैंने बिल्डिंग्स देखी है क्योंकि मैं यहाँ रह रही हूँ तो मैंने फ्लैट सिस्टम भी देखा है बॉम्बे में. फिर मैंने बंगलोज भी देखे हैं, बड़े बड़े बंगलोज भी हैं, सिर्फ इग्लू जो है वो मैंने अभी नहीं देखा है. ठीक है, तो ये वाले हाउसेस हैं जिनको कि मैंने देखा है. नेक्स्ट ड्रॉ योर हाउस हियर एंड टॉक अबाउट इट, यहाँ पर आपको अपना एक हाउस बनाना है और उसके बारे में बताना है. तो मैंने ये एक पिक्चर बनाया हाउस का, अब मैं इसके बारे में बताती हूँ कि दिस इज माई हाउस, इट्स कलर इज रेड, इसका रंग रेड है. इट हैज वन डोर, इसके पास एक दरवाजा है. इट हैज फाइव विंडोज, इसमें पांच खिड़कियां हैं. ऐसे ही आप अपने घर का पिक्चर बनाकर उसके बारे में ऐसे चार सेंटेंसेस लिख सकते हैं. हाउ डू यू फील, अब आपको यहाँ कैसा फील हो रहा है आपको लिखना है. तो दो इमोजीज बने, देखिए कि ये बना एक ये बना, मैंने उनको बड़े में बना दिया. ये है हैप्पी इमोजी, ये है सैड. व्हेन यू गेट अ न्यू ड्रेस, जब आपको न्यू ड्रेस मिलता है तो यहाँ लिखा है हैप्पी, तो यहाँ इमोजी कैसा बनेगा, ये हैप्पी वाला. व्हेन यू गेट हर्ट, जब आपको चोट लगती है तो आप क्या फील करते हैं, सैड, तो ये सैड इमोजी. व्हेन यू शेयर योर थिंग्स, आप जो अपनी चीजें शेयर करते हैं तो आपको कैसा फील करना चाहिए, हैप्पी. और जब आप दुखी होते हैं तो कैसा फील होते हैं, इल होते हैं, तो जब आप बीमार होते हैं तो दुखी, दुख का, सैड, तो ये हैप्पी और ये सैड. ठीक है, तो अब यहाँ तक हमने समझ लिया है इस लेसन को, पोयम को, पोयम का रिदम भी सीख लिया है. नाउ थैंक यू चिल्ड्रन एंड स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट वीडियो.